कर दूंगा सेशन को, बाद में आप देख लीजिए। यार रिकॉर्ड अरे ओ डी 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 ई अरे हां रिकॉर्ड थे। ओके यस सर, यस सर, लिख सर एक बार जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल इफ मतलब एक एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन कर देंगे। हाँ मैं सर अभी एक्सप्लेन कर दूँ, ये समझ में आ गया ना? यस सर, डेफिनेशन तो समझ आ गई। ठीक ये करो टिप टिप। अब यहाँ पे इसी पॉलिनोमियल में एट एक्स इज इक्वल टू माइनस वन, the value of the polynomial at minus 1, मतलब p of minus 1 क्या हो जाएगा? 2 into minus 1 का square, 3 into minus 1 plus of 1, so this is equal to 2 minus 3 plus 1, so this is 3 minus 3, 0. So value of the polynomial at x is equal to minus 1 क्या हो गया? 0 हो गया. So x is equal to minus 1 is a 0 of x equal to 2x square प्लस 3x प्लस 1. ठीक है, अतुल क्लियर है? यस सर, समझ आ गया। कह रहे हैं अभी इसको रब करें? यस सर, कर सकते हो। सर वन मिनट। Vivan, I'll share the video. You can write it down later, okay? I'll share the recording with you. Sir, recording. Achha, achha. Take it. Phir rub kar dete hain isko, ha? Rub it. Okay. Now, example 2. Second example of the book says, find the value of each of the following polynomials at the indicated value of variable. मतलब हमें polynomial का value निकालना है. पहला question है find the value of px at px है 5x square minus of 3x plus of 7 at x is equal to
1. Right. So we have to find the value of this polynomial, this whole polynomial at x is equal to 1. So hum log kya karte hain, p of 1 kar denge x ke jagah. So jahan jahan pe x hai usko kya karenge, 1 se replace kar lenge. Right. So this is 5 minus 3 plus of 7. So 12 minus 3, which is equal to 9. So value of the polynomial at x is equal to 1 is 9. Is it clear? Is it clear to everyone? Yes, sir. Yes, sir. Let's go to the second part. Second part is find the value of the polynomial qy. Qy is equal to 3y cube minus of 4y plus of root 11 at y is equal to 2. So this will be q of 2 is equal to 3 into 2 cube minus 4 into 2 plus root 11. 24 minus 8 plus root 11. 16 plus root 11. So this is the answer. Value of the polynomial at y is Excuse me, sir. Yeah. Sir, I got, because of network issue, I got disconnected for some time. Can you repeat this? Yeah, I'll just repeat. थोड़ा सा gist में दे देता हूँ तुम्हें. देखो दो चीज़ें तुमने मेरे ख्याल से zero और जो value of polynomial था वो दोनों attend नहीं किया ना. Yes sir. तो अगर हमारे पास एक polynomial px है, 2x square px plus 1, ये polynomial है हमारे पास. अब इस polynomial का value निकालना है variable के एक value को. हमें क्वेश्चन बोला फाइंड वैल्यू ऑफ एट एक्स इज इक्वल टू वन, तो ये क्या लिख लेंगे, पी ऑफ वन लिख लेंगे इसको. एक्स की जगह क्या लिख लेंगे, वन, और जहां देखते वहां पे क्या डाल देंगे, वन. तो ये हो जाएगा 2 इंटू 1 स्क्वायर प्लस 3 इंटू 1 प्लस 1. सो दिस इज 2 प्लस 3 प्लस 1, दिस इज 6. सो p ऑफ 1 कितना हो गया, 6 हो गया. तो वैल्यू ऑफ द वेरिएबल एट x इज इक्वल टू 1 इज 6. राइट. नाउ इसके बाद था जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल. सो जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल इज, जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल इज दैट वैल्यू ऑफ द वेरिएबल which gives the value of polynomial equal to zero. Okay? So, aisa variable ka value jisse ki polynomial ka value zero ho jaye. To isi mein agar x is equal to minus 1 dal diya humne, to ye hamara kya ho jayega, p of minus 1 is equal to 2 into minus 1 ka square, 3 into minus 1 plus 1. So, this is 2 minus 3 plus 1. Ye kya ho gaya? Zero ho gaya. तो वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल x इज इक्वल टू माइनस वन पे कितना है, जीरो है. तो इसको हम लोग लिखेंगे जीरो ऑफ पॉलिनोमियल p x इक्वल टू माइनस वन. यस सर. आई कांट सी द डाउन पार्ट. हाँ, आई कांट सी द डाउन पार्ट. नाउ आर यू एबल टू सी इट? यस, आई कैन सी इट. और ये भूमि मैंने अभी रिकॉर्ड भी किया हुआ सेशन, मैं शेयर कर लूंगा अभी ग्रुप में. ठीक है, आप अपना मेल आईडी भेज देना, मैं मेल पे भेज दूंगा इसका रिकॉर्डिंग, तो आप देख भी लेना चाहिए अभी बीच में. हाँ, ये फर्स्ट सेकंड पार्ट हो गया सबका, आगे बढ़े. यस सर. थर्ड एग्जाम्पल था पी ऑफ पी दे रखा है, पी टी इज इक्वल टू 4 पी 4
plus 5t cube minus t square plus of 6 at t is equal to a. हमें वैल्यू निकालना है. वैल्यू ऑफ पी टी एट टी इज इक्वल टू ए पे निकालना है. तो टी इज इक्वल टू ए मतलब रिप्लेस कर लो टी को ए से. पी ऑफ ए क्या हो जाएगा, 4 इंटू ए रेस टू द पावर 4, 5 इंटू ए रेस टू द पावर 3 माइनस ए स्क्वायर प्लस 6. सो दिस इज 4a4 प्लस 5a3 माइनस ऑफ ए स्क्वायर प्लस ऑफ 6. ये हो गया वैल्यू ऑफ द पॉलीनोमियल पी ए. ठीक है. यस सर. चलो एक बार फिर से ये वाला थर्ड वाला बताना. हमें वैल्यू ऑफ द पॉलीनोमियल एट टी इज इक्वल टू ए निकालना है. तो जहां जहां पे टी है ना उन सबको ए से रिप्लेस कर देना. ओके सर. नंबर से करना होता टी इज इक्वल टू एंड ऑल द लाइक टर्म्स. जहां जहां पे टी था वहां पे टू लिख देते, बट यहाँ पे एक वेरिएबल है तो टी इज इक्वल टू ए पुट करिए. मैं कुछ काम शेयर करूंगा तुम लोगों के साथ अभी थोड़ी देर बाद, तो उसको तुम लोग होमवर्क के फॉर्म में. ओके सर. ओके. So Daksh, you are happy with the homework? You have not yes, sir. Since 1 year, right? Sir. Since 1 year, you have not been doing homeworks, right? नहीं सर, स्कूल से तो बहुत मिलता है. मैंने तो नहीं दिया ना. हाँ सर, पर मैम भी दे देती है. अच्छा चलो देखते हैं. ये हो गया, सबको समझ में आ गया? Yes. Okay. Yes sir. We'll stop here. Okay.